हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों देखिए, आज हमारे पास आया ये टूटा हुआ एयरबड्स। तो दोस्तों इसको आज ठीक करके दिखाएंगे दोस्तों। तो इसका ये ऊपर से ढक्कन टूट चुका है दोस्तों, देखिए यहाँ से टूट चुका है ये। इसको हम ठीक करके दिखाएंगे आपको, इसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। और इसका जो एक ये है, एक वाला एयरबड्स है, एक वाला ये, इसको ठीक करेंगे। दो ख़राब हो चुका है, इसको ठीक करके दिखाएंगे आपको दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम क्या आ चुकी है, इसमें एक तो लो साउंड की प्रॉब्लम थी दोस्तों, एक इसकी बैटरी बहुत कम निकालती है दोस्तों, और एक है ये जो बिल्कुल ठीक है। तो आज इसको दिखाते हैं आपको ठीक करके। तो वीडियो कंप्लीट देखना, तभी आपको पता लगेगा हम चीज़ को कैसे ठीक करेंगे। तो लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी आपको पता लगेगा। पहले हम आपको ये दिखाएंगे ठीक करके किसके हमको प्रॉब्लम कैसे ठीक करेंगे। खोलना बिल्कुल आसान है, इसको थोड़ा सा चोट मारेंगे ऊपर से और इसका आगे से निकल जाएगा ढक्कन। तो देखिए दोस्तों, सिंपली खुल चुका है। ये ठीक करने के बाद आपको फिर ढक्कन इसका जोड़ के दिखाएंगे, ढक्कन को कैसे हम जोड़ सकते हैं दोस्तों, और ये सही तरह काम करेगा फिर। तो पहले आप एक बार खोलने के बाद इसको देखेंगे आप दोस्तों, कि इसके अंदर कोई पानी वगैरह तो लगाओगे दोस्तों। अगर पानी वगैरह लगाओगे तो पहले पानी को साफ़ करेंगे इसके अंदर से, जो कार्बनाई होती है दोस्तों, उसके कारण भी कई बार क्या होता है, लो बैटरी प्रॉब्लम आ जाती है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इसकी बैटरी को देख लेते हैं और तार के बैटरी चेंज करके देख लेंगे। और बैटरी चेंज करने के बाद ये चलता है तो ठीक है, नहीं चलेगा तो दोस्तों फिर आगे और प्रॉब्लम देखेंगे। पहले इसकी बैटरी चेंज करेंगे, आपको दिखाएंगे बैटरी कैसे चेंज होगी इसकी। और बैटरी चेंज करने के बाद कितना आसान है इसको ठीक करना दोस्तों। देखिए, पहले इसकी बैटरी को उतार लेंगे दोस्तों, हम कभी की मदद से उतार के दिखाएंगे आपको बैटरी को दोस्तों इसको। तो बैटरी उतारने का तरीका क्या है दोस्तों, देखिए सिंपली इस पर काबिया रखेंगे, जैसे कि आपकी इसमें दो वायर दिख रही हैं, एक ब्लैक कलर की है दोस्तों और एक ये रेड कलर की है। इन दोनों को वैसे काबिया से उतार लेंगे दोस्तों। उतारने के बाद इसमें नई बैटरी लगा के दिखाएंगे आपको दोस्तों, नई बैटरी कैसे लगानी है और कैसे बैटरी का प्लस माइनस चेक करना है दोस्तों। क्योंकि इसमें दो तारें दी गई हैं, एक रेड कलर की एक ब्लैक कलर की है। तो जो रेड वाली है वो प्लस की है, वो ब्लैक वाली माइनस की। और ये हमारे पास टूलिप की बैटरी है दोस्तों, टूलिप वाली बैटरी डालेंगे इसके अंदर। ये हमने एक बैटरी निकाल ली है और इसका प्लस माइनस हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से। आपको वो भी दिखाएंगे हम प्लस माइनस को कैसे चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो वैसे इसका प्लस वाला इस साइड वाला है दोस्तों, तो पहले वाली तार है इसकी, वो प्लस की है। बाकी आपको मीटर से भी चेक करके दिखा देते हैं दोस्तों। अगर मीटर से चेक करके दिखाएंगे कैसे इसका माइनस प्लस का हमें पता लग सकता है दोस्तों। तो देखिए, दोनों सिरों पर रखेंगे दोस्तों। देखिए, तो इसमें वोल्टेज दिखा रहा है आपको, कोई 3.5 वोल्ट के करीब दिखा रहा है दोस्तों, 395 396। तो इसमें आपको दिख रहा होगा माइनस आ रहा है। अगर जिस टाइम हम सीधी तारों को लगाएंगे तो उसमें क्या है दोस्तों, खाली वोल्टेज दिखाएगा, माइनस का कोई भी निशान नहीं आएगा। तो जैसे कि आपको दिख रहा है बिल्कुल सही है, इस साइड वाला प्लस का जो हमने बताया था आपको। तो अब इस पर सिंपली ऐसे हम क्या करेंगे, सोल्डरिंग कर देंगे दोस्तों। जो तारें थी हमारी रेड और ब्लैक वाली, दोनों को इस पर लगा देंगे और लगाना बिल्कुल आसान है दोस्तों। तो देखिए, बिल्कुल इस पर रखेंगे और अच्छी तरह लगाएंगे दोस्तों। तो देखिए, सोल्डर थोड़ा सा लेंगे, जो कि हम फोक्स कंपनी का सोल्डर यूज़ करते हैं दोस्तों। काफ़ी अच्छा सोल्डर है ये, जो कि काम भी बहुत अच्छा करता है दोस्तों। इसमें पेस्ट वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसको लगाते हैं, एक बार करते हैं सोल्डर। तो सोल्डरिंग अच्छी तरह करेंगे ताकि तार दोबारा टूटे ना। तो देखिए, सोल्डर लेंगे, थोड़ा सा काबिये पे लगाएंगे और इस पर रखेंगे तार पे। तो देखिए दोस्तों, एक ही बार में लग चुका है ये। अब ये ब्लैक वाली तार लगाएंगे दोस्तों, ब्लैक वाली तार को लगा के इसको फिट कर देंगे अच्छी तरह। दिखाएंगे फिटिंग कैसे करेंगे इसकी, कैसे हम बैटरी को इसके अंदर डालेंगे और कैसे इसके ढक्कन को फिट करेंगे। तो पहले इसकी बैटरी की तारों को लगा लेते हैं फटाफट दोस्तों। देखिए, तो बैटरी की तार लग चुकी है दोस्तों। तो ये बैटरी फिट करने से पहले दोस्तों हमें इसको क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर टेप लगानी पड़ेगी दोस्तों, ताकि इसकी तारें हैं ये आपस में कहीं नीचे मिले ना, ये शॉर्ट ना होगा दोस्तों। तो ये लगा देते हैं दोबारा इस पर टेप, जो हमने उतारी थी पहले वाली बैटरी की। तो इसको फटाफट लगा देते हैं हम यहाँ पे। तो देखिए, टेप भी बिल्कुल आसानी से लग चुकी है और इसको बैटरी को यहाँ पे डाल लेंगे अब दोबारा। जैसे बैटरी को मैंने निकाला था वैसे इसको फिट कर लेंगे अच्छी तरह, और तारों को थोड़ा बचाते हुए, तारे कटे ना टूटे ना। तो इसको ऐसे फिट कर देंगे। देखिए दोस्तों, दबाते ही इसमें लॉक लगे होते हैं, तो जिससे ये फिट हो जाता है दोस्तों। तो अब इसके जो लो साउंड की प्रॉब्लम थी, तो इसके क्या करेंगे, अच्छी तरह बुर्श मार देंगे इस पर, ताकि जो इसकी धूल मिट्टी मैल वगैरह जमी होगी वो निकल जाएगी। तो साउंड की प्रॉब्लम थी वो भी ठीक हो जाएगी दोस्तों। तो दूसरी वाल को भी साफ़ कर लेंगे, दोनों साथ में साफ़ हो जाएंगी। तो देखिए, अब ये कंप्लीट हो चुकी है। तो इसको चेक कर लेंगे, जो कि हमने इसको चेक भी कर लिया दोस्तों, ये सही तरह चल भी रही है। तो अब इसके ढक्कन को चेपते हैं दोस्तों, जो लास्ट में हमने बोला था आपको कि भी ये लास्ट तक देखना। तो मेन तो यही है, क्योंकि हमने बैटरी वगैरह ठीक करनी पहले, हमने चेंज करनी पहले दिखा रखी है आपको वीडियो में। तो ये चीज़ हमारे पास पहली बार आई है टूटी हुई, तो इसको आपको आज ठीक करके दिखाएंगे। क्योंकि इसका ये थोड़ा सा यहाँ से लॉक था जो दोस्तों अंदर से ढक्कन से टूट चुका है, लेकिन इसका हल्का सा लॉक बचा हुआ है। तो इसको क्या करेंगे, इसके ऊपर एक परत चढ़ी हुई है सिल्वर कलर की, इसको उतार लेंगे दोस्तों, जिससे कि इसके अंदर से प्लास्टिक निकल आएगी। और हम जब इसको चिपकाएंगे तो ये अच्छी तरह चिपक जाएगा। तो अगर ये सिल्वर की परत से हम चिपकाएंगे तो उससे क्या है, वो अच्छी तरह चिपक नहीं पाएगा और दोबारा फिर उखड़ जाएगा। तो इसको अच्छी तरह एक बार खुरच लेंगे दोनों साइड से, आगे से भी और पीछे से भी, ताकि ये सही तरह काम करे, चिपकने में मदद अच्छी करेगा दोस्तों ये। तो इसको अच्छी तरह खुरच लेते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें।
और दोस्तों आप वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते दोस्तों, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको ऐसी नई नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। बढ़िया बढ़िया चीज़ें हम आपके लिए लेके आते रहते हैं दोस्तों। तो देखिए इसको भी हमने फटाफट खुरच लिया है दोस्तों। अब ये ढक्कन है, देखिए दोस्तों ढक्कन के अंदर भी पत्ती टूट चुकी है। ये तो निकलेगी नहीं दोस्तों, निकल तो जाएगी ये, इसका ढक्कन पूरा उतारना पड़ेगा। लेकिन हम इस क्या करेंगे, ढक्कन को उतारने की जरूरत नहीं है, इसको खोलने की जरूरत नहीं है। इसको हम ऐसे ही खुरच लेंगे यहाँ से, क्योंकि इसने पहले भी किसी ने इसको एल्फी से चिपका रखा है लेकिन उससे सही तरह चिपका नहीं था, जिससे कि ये दोबारा फिर ऐसे टूट चुका है दोस्तों। तो एक बार क्या करेंगे, इसकी जो यहाँ पे ये वाइट वाइट दिख रही है और साइडों में से ब्लैक वगैरह को इनको खुरच लेंगे अच्छी तरह, ताकि यहाँ पे जो एक्स्ट्रा एल्फी लगी हुई है वो उतर जाएगी और दोबारा हम चिपकाएंगे तो ये अच्छी तरह चिपक जाएगा दोस्तों। खुरचने से क्या होता है दोस्तों, इसमें थोड़ी थोड़ी लाइनें खड्डे पड़ जाते हैं, जिससे कि अगर हम एल्फी का यूज़ करेंगे या किसी भी चीज़ का चिपकाने का यूज़ करेंगे तो वो आसानी से इसकी पकड़ मजबूत हो जाएगी। और जो इसमें लाइनें खड्डे बन जाते हैं खुरचने के बाद, उसमें सही तरह एल्फी फिट हो जाती है, जिससे कि ये दोबारा फिर टूटेगा नहीं और सही तरह चिपक भी जाएगा। तो इसको एक बार क्या करेंगे, डिब्बी को थोड़ा सा खोल लेंगे दोस्तों, जो चार्जिंग वाली डिब्बी होती है इसकी, इसको थोड़ा सा खोल लेंगे। खोलने के बाद क्या करेंगे, इसकी जो सिल्वर पट्टी है उसको निकाल लेंगे बाहर। तो इसको भी देखिए खोलना आसान है, बिल्कुल ओपनर लेंगे, हल्का हल्का चारों तरफ से घुमाएंगे और थोड़ा थोड़ा बाहर निकालते जाएंगे, जिससे ये बाहर आ जाएगा। ये बाहर आ चुका है, तो हमने ये लॉक को बाहर निकाल लिया दोस्तों। तो एक बार इसको देख लेंगे अच्छी तरह, इसमें फिट करके उल्टा सुल्टा जैसे भी आपको सही लगे कि भाई सीधा लग चुका है तो उसके हिसाब से मेरे को चिपकाना है। जैसे कि ऐसे सीधा लगाते दोस्तों देखिए, तो इसको हम यहाँ पे फिट कर लेंगे। एक बार ढक्कन में फिट करके देखते हैं कितना तक फिट होता है, ज़्यादा आगे तक जाएगा या नीचे तक रहेगा। जैसे भी ये जाता है दोस्तों देखिए, तो ये कंप्लीट आगे लगी अटैच होता है दोस्तों। तो इसको यहाँ पे एक बार सेटिंग करके फिट करके देख लेंगे दोस्तों देखिए। तो इसको ऐसे ही चिपकाएंगे दोस्तों, बिल्कुल इसको यहाँ से ऐसे चिपका लेंगे, बिल्कुल इसको उतार लेते हैं। अब पता लग चुका है हमें सीधा कैसा था या कहाँ तक इसके ये आगे तक जा रहा है, तो उसके हिसाब से हमें इसको चिपकाना है ताकि ये सही तरह चिपके और ये जब ढक्कन है इसका बंद करे तो सही तरह बंद हो। तो इसको भी हमने देखिए यहाँ से खुरच चुका है थोड़ा बहुत और एल्फी लगी है, इसको भी अच्छी तरह खुरच लेते हैं दोस्तों ताकि चिपकाने में आसानी हो। तो अब इसको देखिए यहाँ पे हम चिपका के दिखाएंगे आपको कैसे इसको चिपकाना है बिल्कुल अच्छी तरह, और बाद में आपको इसको ढक्कन को फिट भी करके दिखाएंगे और बंद करके भी दिखाएंगे कैसे इसको बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको फटाफट चिपकाएंगे। और एल्फी लगाने का तरीका क्या है दोस्तों, आप ना ब्लेड का यूज़ करना दोस्तों। ब्लेड से क्या होगा कि बिल्कुल जितनी आपको थोड़ी सी एक बूंद एल्फी की जरूरत है तो एक बूंद ही लगेगी। अगर हम क्या करते हैं सीधा डायरेक्ट ये एल्फी को इसके अंदर डाल लेंगे तो ये काफ़ी सारी निकल जाएगी और फैल जाएगी, जिससे कि ये चिपक तो जाएगी लेकिन क्या पता है ज़्यादा ही चिपक जाए और ढक्कन पे भी चिपक जाए और सही तरह काम भी ना करे। तो अब इसको देखिए एल्फी से हम यहाँ पे हल्की हल्की वजह से ये बूंद लगा दी हमने, तो इससे क्या अब थोड़ी सी एल्फी लगी है जिससे ये अब इसको रख देंगे। तो इसको थोड़ी देर पकड़ के रखेंगे 1 मिनट के करीब, तो सही तरह सूख के यहाँ पे पक्का हो जाएगा। तो उसके बाद जब ये अटक जाएगा तो थोड़ी सी बहुत और एल्फी लगा लेंगे ताकि और मजबूती से लग जाए। तो देखिए जैसे कि चिपक चुका है, इसको थोड़ा देर सूखने देंगे और अगर आपको लगे थोड़ी और एल्फी लगानी है तो थोड़ी बहुत और लगा लेंगे। तो देखिए अब ये सूख चुका है दोस्तों। यहाँ से इसको हिला के दिखाते हैं आपको, मोड़ के देखिए बिल्कुल सही तरह लॉक इसका बन चुका है। तो ये अच्छी तरह मजबूती से भी चिपक चुका है दोस्तों। तो अब इसको फिट कर लेंगे। फिट करना बिल्कुल आसान है, यहाँ पे इसको रखेंगे और रख के इसकी डिब्बी को नीचे दबाएंगे तो जिससे कि लॉक इसके अंदर चला जाएगा और ये डब्बी भी सही तरह बंद हो जाएगी। तो इसको थोड़ा ज़ोर से इसको नीचे प्रेस करेंगे जिससे कि ये सही तरह फिट होता चला जाएगा दोस्तों। तो देखिए ये फिट हो चुका है, अब ये सही तरह काम करेगा। इसको थोड़ा सा और दबा देंगे ताकि लॉक सही तरह एडजस्ट हो जाए इसमें आपस में। तो देखिए ये बिल्कुल सही तरह फिट हो चुकी है हमारी डिब्बी और ये ढक्कन बिल्कुल सही काम कर रहा है दोस्तों। तो देखिए अभी आपको वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों प्लीज़ अब तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल पर सब्सक्राइब करें जिसने अभी तक ना किया है, और कमेंट भी करें दोस्तों ताकि मेरा मनोबल बढ़ता रहे और मैं आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपको दिखाता रहूँ दोस्तों। तो ये हमारा देखिए बिल्कुल ठीक हो चुका है एयरबोट्स। मिलते हैं कल को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।